हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दीपांजलि ठाकुर अंजू की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं मेथी खाखरा। ये रेसिपी गुजरात की रेसिपी है और ये बहुत ही अच्छी बनती है। ये स्नैक्स के रूप में खाई जाती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि इसे कैसे बनाना है। ये हमने एक कटोरी गेहूं का आटा ले रखा है। इसे हम किसी भी खुले बर्तन में ले सकते हैं। और साथ में ये ले रखा है हमने हाफ कटोरी से भी आधा बेसन। इसको भी डाल देंगे और साथ में डालेंगे हम जीरा। ये हमने जीरा डाल दिया और साथ में लाल मिर्ची पाउडर और ये डालेंगे हम मेथी बारीक कटी हुई। इसकी जगह आप सूरी मेथी भी ले सकते हैं। और साथ में डालेंगे हम चाट मसाला। चाट मसाला भी आप अपने पसंद अनुसार कम या ज़्यादा डाल सकते हैं या फिर इसे स्किप भी कर सकते हैं। ये अपनी पसंद अनुसार है। और ऊपर से डालेंगे हम नमक। नमक ज़रूरत के अनुसार ही डालें और थोड़ी सी हम हल्दी पाउडर भी इसमें डाल देंगे। ऊपर से हम इसमें मोइन डालेंगे, सिर्फ 2 स्पून। अभी हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये सभी मसाले आपस में आटे में मिक्स हो जाएं पूरी तरह से। ये ठीक हो गया है। अभी हम इसमें पानी डालेंगे। अभी हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डाल रहे हैं। इसका हम सख्त डो बनाएंगे, पूरी से थोड़ा सख्त। डो हमारा लग चुका है। अभी हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। ढक्कन लगा के इसे हमने साइड में रख दिया है। तो फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं। अभी देखते हैं कि कैसा तैयार हुआ है। इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। और मसल के नरम कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स अभी हम इसे तैयार करेंगे, खाखरा बनाना शुरू कर देंगे। ये हमने लोई ले ली है और इसे हम चपाती की तरह बेल के बड़ा कर लेंगे। इस तरह आटे में लपेट के और बिल्कुल पतला बेल के तैयार करेंगे। अगर ये चिपकने लगे तो दोबारा आटे में लपेट सकते हैं इस तरह से। जितना पतला आप बेल सकते हैं उतना पतला बेल लें। इस साइड हम गैस ऑन कर लेंगे। जैसे ही तवा जो है वो गर्म हो जाएगा तो हम इसे तवे पे डाल देंगे। अभी अगर ये किनारे जो हैं वो थोड़े कटे फटे हैं तो आप इस तरह का ढक्कन लेके, जिसके किनारे बिल्कुल शार्प हों, उस तरह का ढक्कन लेके और इसे ऐसे दबा के काट सकते हैं। इससे हमारे खाखरे जो हैं वो बिल्कुल एक बराबर शेप में आएंगे और ये जो एक्स्ट्रा है इसे निकाल लेंगे। इसे हम अलग रखेंगे। और ये देखिए, ये हमारा खाखरा बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब इसे हम तवे पे डाल देंगे और इसी प्रकार एक और लोई लेके तैयार करेंगे। ये जो हमारा बचा है इसे हम लास्ट में 1 मिनट ही डालेंगे। इधर हमारा ये खाखरा बिल्कुल एक साइड से रेडी हो गया। अभी हम दूसरी साइड से डालेंगे और इसे भी साथ साथ में रेडी करेंगे। इस प्रकार से आटे में लपेटते हुए और इसे बेल के तैयार करेंगे। कहीं से मोटा और कहीं से पतला बिल्कुल ना करें, एक बराबर इसकी परत होनी चाहिए। जितना पतला होगा उतना ही अच्छा है। यहाँ पे बेल के रेडी हो गया है और ये सेक के भी रेडी हो चुका है। इसे हम हल्का हल्का दबाते हुए बिल्कुल क्रंची कर देंगे। इसमें कोई भी मॉइस्चराइज़र ना बचे। ये हमारा खाखरा बिल्कुल रेडी हो गया है। इसे हम निकाल देंगे और दूसरा तवे पे डाल देंगे। ये देखिए, ये खाखरा बिल्कुल रेडी हो रहा है। इसे हम दबा के अच्छे से सेक लेंगे। बिल्कुल भी नमी ना रहे। एक बार बना के इन्हें हम महीना भर स्नैक के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हमारे खाखरे बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। ये देखिए,
इन्हें हम तोड़ के बताते हैं आपको। ये देखिए कितने क्रिस्पी हैं और इन्हें स्टोर करके महीना भर के लिए हम रख सकते हैं। और बच्चों के लिए हॉस्टल में भेजने के लिए भी ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। आप भी बनाएं, खाएं और खिलाएं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।